गाइस, आज हम अपना खेत आए हैं। चलो आप लोग को भी अपना खेत दिखाते हैं। देख सकते हैं ये हमारा खेत का कुआं है। इसी से हम अपना खेत में पानी देते हैं। देख सकते हैं बोदी भी लगाए हैं। इसे हम लोग बोदी कहते हैं। आप लोग क्या कहते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पारी लगाई हूँ, फिर भी हार्वेस्टिंग 2 पारी ही में हम मेरे खाने का हो जाता है। हमने 2 पारी में इतना हार्वेस्टिंग कर लिए हैं। और चलिए आप लोग को और खेत से दिखाते हैं। मैंने यहाँ बैंगन लगा है, इसमें फूल भी आ गया है। और उधर भी लगाए हैं और उधर भी लगाए हैं। इसमें भी फूल आ गया है और बैंगन फरने भी लगा है। देख सकते हैं इसमें बैंगन लगाए थे, लेकिन बैंगन काना हो गया है। इसके लिए क्या दवाई दे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैंने कहा था कि बगल में मिर्ची लगाई हूँ, उसमें फल फूल दोनों देने लगा है। कुछ दिन बाद इसको हार्वेस्ट करेंगे और बाज़ार में बेचेंगे। देख सकते हैं हमारा खाली है, इसमें कुछ नहीं लगा पाई थी। अब सावन महीना का दिन आएगा तो इसमें भी धान लगाऊंगी। लगाई थी, हार्वेस्टिंग कर ली हूँ। अब ये खाली हो गया है, इसमें सावन में धान लगाऊंगी। धनिया लगाई थी, उसमें छोड़ दिए थे दाना होने के लिए। दाना भी हो गया है, धनिया का दाना है ये। आप लोग को भी चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। सकते हैं ये हमने टमाटर तोड़ा है, इसमें टमाटर पानी आने से फट गया है। देख सकते हैं, देख सकते हैं, देखिए देख सकते हैं हमने 4 पारी टमाटर लगाया था। इससे भी हमें अच्छा ही हार्वेस्टिंग हुआ है, लेकिन पानी आने के कारण पत्थर पानी सब टमाटर हमारा ख़राब हो गया है। कैसा टमाटर का हाल हो गया है, सब पत्थर पानी का कमाल है। इधर भी 2 पारी मिर्चा लगाई हूँ, इसमें भी फूल और फल दोनों देने लगा है। देख सकते हैं मिर्चा किस तरह फल रहा है। और उधर भी एक पारी है, चलिए आप लोग को मिलाते हैं। देख सकते हैं कितना फड़ा हुआ है। इसको भी कुछ दिन के बाद हार्वेस्टिंग करेंगे और मार्केट में ले जाके इसको बेचेंगे। आप लोग को भी चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताइए। इसमें भी मिर्चा लगा है, लेकिन इसमें बाद में लगाई है इसलिए छोटा छोटा है।